बरसात की हल्की हल्की बूंदें उस छोटे से गांव की मिट्टी को भिगो रही थीं। कच्चे रास्तों पर कीचड़ था, लेकिन उस मिट्टी में एक अलग ही खुशबू थी, जैसे किसी पुराने रिश्ते की याद। उसी गांव के किनारे एक टूटा फूटा सा घर था, जिसमें रमा अपनी बूढ़ी माँ के साथ रहती थी। रमा की जिंदगी आसान नहीं थी। पिता का साया बचपन में ही उठ गया था और माँ ने मजदूरी करके उसे पाला था। अब माँ बूढ़ी हो चुकी थी और रमा दिन रात काम करके घर चलाती थी। लेकिन उसकी आंखों में हमेशा एक अजीब सा दर्द रहता था, जैसे कोई अधूरा हिसाब हो जिसे वो समझ नहीं पा रही हो। गांव में लोग कहते थे कि रमा बहुत नेक दिल है। जो भी उसके पास आता वह खाली हाथ नहीं लौटता। चाहे खुद भूखी रह जाए, लेकिन दूसरों को खिलाए बिना उसे चैन नहीं आता था। एक दिन गांव में एक अजनबी आदमी आया। उसका नाम था वीर। वह शहर से आया था और गांव में स्कूल बनाने का काम देख रहा था। वीर पढ़ा लिखा और समझदार था, लेकिन उसकी आंखों में भी एक अजीब सी उदासी थी। जब वीर पहली बार रमा से मिला तो दोनों एक पल के लिए एक दूसरे को देखते रह गए, जैसे कोई पुरानी पहचान हो, जैसे दोनों पहले भी मिल चुके हों। रमा को समझ नहीं आया कि वह क्यों अचानक बेचैन हो गई, और वीर भी बिना वजह उस घर के आसपास घूमने लगा। धीरे धीरे दोनों की बातें होने लगीं। वीर अक्सर रमा की माँ के लिए दवा लाता और रमा उसके लिए खाना बनाती। गांव वालों को लगने लगा कि दोनों एक दूसरे के करीब आ रहे हैं। लेकिन इस रिश्ते में एक अजीब सी खामोशी थी, जैसे कुछ अनकहा बीच में अटका हुआ हो। एक रात जब तेज बारिश हो रही थी, रमा की माँ की तबीयत बहुत खराब हो गई। वीर तुरंत डॉक्टर को लेकर आया, लेकिन डॉक्टर ने सिर हिलाकर कहा, अब समय बहुत कम है। माँ ने कांपते हाथों से रमा का हाथ पकड़ा और धीरे से कहा, बेटी, ये आदमी, इसे कभी दूर मत करना। रमा रोते हुए बोली, माँ, आप ऐसी बातें क्यों कर रही हो? माँ ने वीर की तरफ देखा और उनकी आंखों से आंसू बहने लगे। तू इसे नहीं पहचानती, लेकिन ये तेरा पिछले जन्म का कर्ज है। यह सुनकर रमा और वीर दोनों चौंक गए। माँ ने आखिरी सांस लेने से पहले कहा, पिछले जन्म में तू इसकी माँ थी और ये तेरा बेटा। कमरे में सन्नाटा छा गया। रमा के हाथ कांपने लगे। वीर की आंखों से आंसू अपने आप बहने लगे। माँ ने धीरे से कहा, तूने इसे बहुत प्यार किया था, लेकिन एक दिन तू इसे अकेला छोड़कर चली गई। इसका दिल टूट गया और ये तुझे पुकारता रहा। माँ की आवाज धीमी होती गई, इस जन्म में भगवान ने इसे तेरे पास भेजा है ताकि इसका दर्द पूरा हो सके। और फिर माँ की सांस थम गई। उस रात के बाद सब कुछ बदल गया। रमा को अब हर बार वीर को देखते ही दिल में एक अजीब सा दर्द महसूस होता, जैसे कोई अपना बहुत करीब हो, जिसे कभी खो दिया हो। वीर भी हर बार रमा के पास बैठता तो उसकी आंखों में अजीब सी शांति आ जाती, जैसे वह किसी अपने के पास हो। लेकिन यह रिश्ता आसान नहीं था। गांव वाले बातें बनाने लगे, ये क्या रिश्ता है? क्यों साथ रहते हैं? कुछ तो गलत है। रमा ने कई बार वीर से दूरी बनाने की कोशिश की, लेकिन हर बार दिल उसे रोक लेता। एक दिन वीर ने कहा, अगर तुम्हें मेरी वजह से तकलीफ हो रही है तो मैं चला जाता हूं। रमा की आंखों से आंसू निकल पड़े, नहीं, मत जाओ। पता नहीं क्यों, लेकिन तुम्हारे बिना बहुत खालीपन लगता है। वीर ने धीरे से कहा, शायद ये वही अधूरा रिश्ता है जिसे हम समझ नहीं पा रहे। समय बीतता गया। दोनों एक दूसरे के साथ रहने लगे,
लेकिन समाज की नजरों से बचकर। रमा हर दिन वीर का ख्याल रखती, जैसे माँ अपने बच्चे का रखती है। और वीर भी रमा के लिए हर दर्द सहने को तैयार रहता। एक दिन वीर बीमार पड़ गया। हालत इतनी खराब हो गई कि डॉक्टर ने जवाब दे दिया। रमा रात भर उसके पास बैठी रही। उसकी आंखों से आंसू रुक ही नहीं रहे थे। वह बार बार भगवान से कह रही थी, इस बार मत छीनो। पिछली बार मैंने इसे खो दिया था, इस बार नहीं। वीर ने कमजोर आवाज में कहा, तुम रो क्यों रही हो? रमा ने उसका हाथ पकड़कर कहा, मुझे मत छोड़कर जाओ, मैं फिर से नहीं सह पाऊंगी। वीर मुस्कुराया, शायद इस बार हमारा कर्ज पूरा हो गया है। रमा जोर जोर से रोने लगी, नहीं, अभी नहीं। वीर ने आखिरी बार उसकी तरफ देखा, इस बार तुमने मुझे अकेला नहीं छोड़ा। और उसकी आंखें हमेशा के लिए बंद हो गईं। रमा चीख पड़ी। उसका दिल जैसे टूटकर बिखर गया। गांव वालों ने पहली बार देखा कि किसी के जाने पर इतना दर्द भी हो सकता है। उस दिन के बाद रमा बदल गई। वह पहले जैसी हंसती नहीं थी, लेकिन उसके चेहरे पर एक अजीब सी शांति थी, जैसे कोई अधूरा हिसाब पूरा हो गया हो। वह अक्सर आसमान की तरफ देखकर कहती, अब तो तेरा कर्ज चुका दिया। अगले जन्म में बस एक बार फिर से मिलना। बरसात फिर आई। वही मिट्टी की खुशबू, वही रास्ते। लेकिन इस बार रमा अकेली नहीं थी। उसकी यादों में कोई था, जो अब भी उसके साथ था, हमेशा के लिए।